أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون صدق الله العلي العظيم قرآن حکیم کے سورہ مبارکہ عنکبوت کی یہ ابتدائی آیتیں جو ہیں یہ چونکہ کسی بھی سورہ کی ابتدائی آیت اس سورہ میں موجود تمام مضامین کی جامع ہوتی ہیں اس لیے اگر اس پہلی ہی آیت کو حل کر لیا جائے تو تقریباً پورا سورہ حل ہو جاتا ہے. ادب میں ایک اصطلاح ہے جسے کہتے ہیں براعت استحلال. براعت استحلال ایک صنعت ہے. براعت استحلال ایک صنعت ہے علوم ادب میں, ایک علم صنایع و بدائع ہے, علم البدیع. علم البدیع جس سے کسی کلام کے حسن میں اضافہ کرنے کا سلیقہ ادیب کو, شاعر کو, خطیب کو حاصل ہوتا ہے. ان میں سے کچھ صنعتیں صنایع لفظیہ ہوتی ہیں, یعنی الفاظ کو اس طرح برتا جائے کہ کلام میں حسن پیدا ہو جائے. کچھ صنعتیں صنایع معنویہ ہوتی ہیں, یعنی معنوی صنعت ایسی ہوتی ہے کہ کلام میں گہرائی اور بلاغت پیدا ہو جائے, دلاویزی پیدا ہو جائے, دل نشینی میں اضافہ ہو جائے. قرآن مجید سے بڑھ کر کوئی کتاب نہیں ہے کہ جس میں تمام محسنات لفظیہ اور تمام محسنات معنویہ پائی جائیں, بلکہ میں عرض کیا کرتا ہوں کہ ابھی بہت سی صنعتیں ایسی ہیں جو قرآن مجید میں ہیں مگر انسان ابھی انہیں کشف نہیں کر پایا ہے. ہیں, اسی کتاب میں موجود ہیں وہ صنعتیں, مگر ذہن ملتفت نہیں ہو پایا, نگاہ اس نقطے پر ٹھہری نہیں, ٹکی نہیں. یہی سبب ہے کہ ایک ایک کلمے پر خوب غور کرنے کی جا ہے قرآن مجید میں. صنعت براعت استحلال یہ ہے کہ جب آپ کوئی تحریر لکھیں, کوئی پروز لکھیں, کوئی پوئٹری لکھیں یا کوئی اوریٹری ہو, پہلا جملہ ایسا ہو جو سننے والے یا پڑھنے والے مخاطب کی پوری توجہ جذب کر لے. پہلا ہی جملہ ایسا ہو کہ جو توجہ جذب کر لے ایک طرف, دوسری طرف اس توجہ کو بعد میں جو بات کہی جانے والی ہے, جو مقصود کلام ہے, جو گوہر مقصود ہے, جو جوہر معنی ہے, جو اصل مضمون ہے, جو غایت تحریر یا تقریر ہے, اس کی طرف ذہن کو ملتفت کر دے. اس صنعت کو کہتے ہیں صنعت براعت استحلال. براعت یعنی خوبی, استحلال یعنی آغاز, آغاز کی خوبی, حسن آغاز, حسن آغاز. قرآن مجید سے بڑھ کر حسن آغاز کس میں ہوگا؟ خود بسم اللہ الرحمن الرحیم ایسا حسن آغاز ہے کہ جس میں میں نے عرض کیا کہ پورا, میں نے کیا عرض کیا, حدیث کا مضمون ہے.
जो कुछ कुल कुरान में है वो सब कुछ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में है। ये आप हजरात इससे इस मज़मून रिवायत को बार बार सुनते रहते हैं। ये सूरह मुबारक अनकबूत, यहाँ भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तो अपनी जगह मौजूद है, लेकिन बिस्मिल्लाह के बाद जो आयत है अलिफ लाम मीम, जो रमूज हैं अल्लाह और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान, इस अलिफ लाम मीम के बाद जो आयत है अहसिबन नासु अन युतरकु अन यकूलु आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, ये एक फ़िक्रा गज़ब का बराअत इस्तेहलाल का हामिल है उस मज़मून के लिए जो मज़मून इम्तिहान इब्तिला व आजमाइश है, जिसकी तरफ क़ुरान मजीद इस सूरे में बतौर ख़ास मुतवज्जह कर रहा है। पूरे क़ुरान मजीद में ये मज़मून आया है बार बार मुख्तलिफ सूरों में मुख्तलिफ अंदाज से, मगर बतौर ख़ास इस सूरे में इस निज़ाम हस्ती में पाए जाने वाले निज़ाम आजमाइश व इम्तिहान को ज़्यादा खोलकर बयान किया गया है। अब आज इस ज़िम्न में जिस आयत की तरफ हम बढ़ रहे हैं आगे, सूरह मुबारक अनकबूत ही की आयत है, इम्तिहान आजमाइश का एक ख़ास रुख, कई पहलू अर्ज़ किए जा चुके इशारतन, लेकिन आज एक आयत, अगरचे कल जिस आयत पे गुफ्तगू हो रही थी उस पे पूरी तरह गुफ्तगू तमाम नहीं हो सकी है, और वो गुफ्तगू है जिस मौजू से जिस उन्वान से ज़ाहिर है मुझे एक इश्क है। आप जानते हैं कि तौहीद का मज़मून वो है जो कभी ख़त्म होने वाला नहीं है। इस आयत में जो माँ बाप का तज़किरा जिसमें है, वَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا, हमने इंसान को ताकीद की, उसे वसीयत की, उसे हुक्म दिया कि अपने वालिदैन के साथ इस तरह से पेश आओ कि जो बेहतरीन तरीक़ा है हुस्न खिदमत का, हुस्न खिदमत का जो बेहतरीन तरीक़ा है उस तरीक़े से पेश आओ। ये लफ्ज़ एहसान के मानी है, माँ बाप के लिए हुस्न खिदमत की इंतहा कर दो, चाहे अब ये मालूम है चाहे माँ बाप काफिर ही क्यों ना हो, माँ बाप का रुतबा अपनी जगह महफूज है। माँ बाप मुशरिक हों, मुलहिद हों, काफिर हों, फासिक हों, उनकी इंसानी ज़रूरतें तुम्हें पूरी करनी है। अल्लाह अकबर, यह निज़ाम रहमत रुबूबी और यह निज़ाम रुबूबियत रहमानिया, ख़ुद भी किसी का रिस्क बंद नहीं करता और बंदों को भी कहता है देखो ख्याल रखना, ये हमारे मुनकर हैं मगर तुम्हारे वालदैन हैं, इनका ख्याल रखना। बस हद ये है हुस्न खिदमत के साथ कि वइन जाहदाका लितुशरिका बी मा लैस लका बिही इल्म, अगर ये तुम पर इसरार करें कि शिर्क इख्तियार करो, कुफ्र इख्तियार करो, तो फिर ये काम ना करना। इस मज़मून को जिस तरह से क़ुरान मजीद ने कहा है जान सुखन यहाँ है, बात सादा सा कह के आगे नहीं बढ़ गया, फरमाया है कि वइन जाहदाका ले तो शरे का बी मा लैसा लका बिही इल्म, अगर ये तुमसे कहें कि तुम शिर्क करो और उस चीज़ को मेरा शरीक करार दो जिसका तुम्हें इल्म भी नहीं है, इसको इस तरह से कहने की क्या ज़रूरत थी। खुद यहीं पर इस एक फ़िक्र, पूरी आयत नहीं, इस एक फ़िक्रे को अगर ज़ेर बहस लाइए तो बात इल्मियात से भी जुड़ जाती है, इल्मुल वजूद से जुड़ जाती है, एक तरफ इल्म इलाही से बहस का सिरा जुड़ जाता है और एक तरफ इल्म बशरी से, और एक तरफ वो उसूल सामने आता है कि क़ुरान मजीद ये चाहता है कि आप किसी ऐसी चीज़ का कलमा ना पढ़ें जिसका आपको इल्म ना हो, आप किसी चीज़ का एतिकाद पैदा ना करें, एतिकाद इख्तियार ना करें जिसका आपको इल्म ना हो। पहले मैं अर्ज़ कर चुका हूँ मुतअद्दिद आयत की रोशनी में
कराची में भी अर्ज़ किया था, यहाँ भी अर्ज़ किया था, और ये वो मज़ामीन है जिन्हें बार बार कहना पड़ता है और इंसान फरामोश कर जाता है कि आप और हम मुजाज नहीं हैं, हमें इजाज़त नहीं है इस बात की कि हम किसी ऐसी चीज़ का इत्तेबा करें जिसका हमें इल्म ना हो, किसी चीज़ के कायल हो जाएं जिसका हमें इल्म ना हो, या किसी चीज़ का इनकार करें जिसका हमें इल्म ना हो, या किसी ऐसे शख्स की पैरवी करें या ऐसे नज़रिए की पैरवी करें जिसका हमें इल्म ना हो, या हम अपनी पैरवी करवाएं बग़ैर इल्म के, यानी हर जगह इल्म का कदम दरमियान में मौजूद है। बहरहाल एक तरफ यहाँ इल्म से मरबूत बहस है, दूसरी तरफ तौहीद से मरबूत बहस है। फ़लाँ तुतिअहुमा, तो तुम उनकी इताअत ना करना। इलैय मरजिउकुम, तुम सबको हमारी ही तरफ पलट के आना है, मेरी ही तरफ पलट के आना है। यहाँ का इलैया, इलैना नहीं है यहाँ पर, इलैय मरजिउकुम, मेरी ही तरफ पलट के आना है। फ़ौनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून, और मैं तुम्हें फिर बताऊँगा कि तुम क्या कुछ करते रहे हो। यहाँ पर आखिरत का मज़मून है, आखिरत की तफसीलात इस फ़िक्रे में समोई हुई हैं। इसके बाद जो आयत है वो इम्तिहान का एक नया रुख पेश कर रही है। क्यों पेश कर रही है? मुनसजिम भी है, मरबूत भी है, और एक मुस्तकिल उन्वान भी है। कहा गया है पहली आयत में, इससे कबल आयत में, कि माँ बाप का एहतराम करो और अगर वो शिर्क की दावत दें तो शिर्क ना करो, फिर उनकी इताअत ना करो। शान नुज़ूल इस आयत की यह है कि एक शख्स मक्के में ईमान ले आया, मुसलमान हो गया। अब रिवायात में दो अशख़ास के नाम हैं, वो नाम इतने अहम नहीं हैं कि ज़िक्र किए जाएं। ईमान ले आया और उसके बाद उसमें से एक शख़्स की माँ ने कसम खा ली कि जब तक ये दोबारा काफिर नहीं हो जाएगा, ईमान इस्लाम छोड़ नहीं देगा, उस वक्त तक मैं न खाना खाऊंगी, न पानी पीऊंगी, न साए में बैठूंगी, एक तरह की जिसे कहते हैं आप हजरात की इस्तेलाह में हड़ताल, भूख हड़ताल, कि ये जब तक इस्लाम नहीं छोड़ेगा, मोहम्मद का दीन नहीं छोड़ेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस वक्त तक मैं खाना पीना नहीं खाऊंगी, जान दे दूंगी। ये शख्स, एक रिवायत जो अय्याश इब्ने रबीआ या इब्ने अबी रबीआ की से मुतालिक है, कि यह शख्स इस्लाम ले आया और चला गया मदीने, मक्के से बाहर चला गया। इसके दो मादरी भाई भी थे, ये दो मादरी भाई बाप की तरफ से भाई नहीं थे, माही की तरफ से भाई थे, लेकिन ये माँ की हालत देखकर गए, उससे मिले और कहा भाई हम वादा करते हैं तुम्हें इस्लाम पे बाकी रखेंगे, तुम्हें कोई अजियत नहीं करेंगे, तुम वापस आ जाओ माँ की खातिर, माँ जान दे देगी। इन्होंने जब इत्मीनान कर लिया कि ये दोनों भाई हमें परेशान नहीं करेंगे, सताएंगे नहीं, तो माँ की खातिर वापस आ गए। अब दोनों भाई इन्हें लेके आ रहे थे, जैसे ही मक्के के करीब पहुँचे तो इन दोनों ने उस शख्स को, उस मादरी भाई को रस्सियों से बांध कर और कोड़े मारना शुरू किया, अजियत देना शुरू की, अपने कौल से फिर गए। इतनी अजियतें दी कि ये शख्स ईमान से बरगश्ता हो गया, इस्लाम से बरगश्ता। अब ज़ाहिर ये एक आजमाइश थी, एक इम्तिहान था। ये आजमाइश, ये इम्तिहान का वाकया पेश आया किस एतबार से? एक तरफ ईमान बिल्लाह, एक तरफ माँ बाप, है ना मज़मून मरबूत। एक मिसाल दे दी कुरान मजीद ने कि माँ की खातिर ये वाकया पेश आया। ये शख्स उन अजियतों की ताब न लाकर दिल से बरगश्ता हो गया। मुश्किल यहाँ है, यहीं पर कुरान मजीद ने दूसरे मकामात पर जो इम्तिहानात और इम्तिहान से गुजरने वालों की शान बताई है, कि एक ये है कि भाई मुसीबत है सामने, अम्मार यासिर की मिसाल सामने, हज़रत अम्मार यासिर पे भी मुसीबतें वारिद हुई,
उन्होंने ज़बान से तो इजहार कर दिया कि अच्छा ठीक है हम तुम्हारा दीन कबूल कर लेते हैं, मगर दिल से ईमान और इस्लाम से बरगश्ता नहीं हुए। इसलिए उनका मर्तबा कितना अज़ीम है, मजबूरन काफिरों के, मुशरिकों के, मुलहिदों के, जालिमों के मजालिम से तंग आकर अपनी जान बचाने के लिए या अपनी इज्जत बचाने के लिए या अपनी पूंजी को की हिफाजत के लिए, जो सरमाए हयात है, जो इंसान के लिए वसीले हयात है रिस्क रोज़ी बचाने के लिए, अगर इंसान दिल में ईमान छुपा ले और ज़बान से उसके बरखिलाफ इजहार करे तो इसका नाम है तकिया। गोया तकिया भी एक इम्तिहान है जिससे इंसान गुजरता है। तवज्जो है, तकिया एक इम्तिहान है जिससे इंसान गुजरता है। लेकिन ये तकिया ये है कि इंसान दिल में ईमान को छुपा ले, दिल में इस्लाम को छुपा ले और ज़बान से उसके बरक्स इजहार करे ताकि जान बच जाए। अब वो फ़िक्रा तो आप लोगों को ज़बानी याद हो गया होगा ना, जो मैं बार बार कहता हूँ, ज़ाहिर मेरा ही फ़िक्रा है तो मैं दोहराता रहता हूँ, जैसे शुआरा अपने शेर दोहराते रहते हैं। तकिया और तकवा ये दोनों एक रूट वर्ड से हैं, जो रिशा सुखन है, जो रूट वर्ड है, जो मादा है वो एक है, और इन दो इस मादे में मानी है हिफाजत और बचाव के। तकवा नाम है ईमान बचाने का, तकिया नाम है साहिब ईमान को बचाने का। तकवा कौन है दुनिया में जो तकवा का इनकार करता हो, कोई मुसलमान है जो तकवा का इनकार करता हो? तकवा मकसूद है, मतलूब है, ज़ाद राह है, ज़ाद राह आखिरत तकवा है, ज़ाद राह लिकाउल्लाह तकवा है। तकवा नाम है ईमान को बचाने का, तकिया नाम है साहिब ईमान को बचाने का। तो अगर इंसान दिल में ईमान को छुपा ले मजबूरन और ज़बान से उसके बरक्स इजहार करें तो यह तकिया। यहाँ इस शख्स ने दिल से भी ईमान को महव कर दिया, इसलिए इसकी मजम्मत में आयत नाजिल हो गई। मजम्मत किन अल्फाज में की गई, वमिन अन्नास मन यकूलु आमन्ना। देखिए पहली आयत क्या थी, अहसिब अन्नास अन युतरकु अन यकूलु आमन्ना, क्या लोगों ने यह गुमान कर रखा है कि वो छोड़ दिए जाएंगे सिर्फ इतना कहने पर कि हम ईमान ले आए। यहाँ पे एक मिसाल, एक मिसदाक, एक वाकया, एक दास्तान इम्तिहान की पोशीदा इस आयत में। وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ, और लोगों में से ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि हम अल्लाह पर ईमान ले आए। فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ, फिर जब उन्हें अल्लाह की राह में अजियत दी जाती है, इदा ऊज़िया अज़ियत दी जाती है, याद होगी यह हदीस आपको, ऊज़िया पे याद आया, सही बुखारी का मतन है ये और दूसरी किताबों में भी है, हमारे आपके नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम ने फरमाया है, मा ऊज़िया नबीयुन क़त्तु फ़िल्लाह कमा ऊज़ीत, वही अज़ियत का लफ्ज़ है, किसी नबी को अल्लाह की राह में इतनी अजियतें नहीं दी गईं जितनी मुझे दी गई हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। किसी नबी को आदम से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक, आप सोच लीजिए, किसी नबी को इतनी अजियतें नहीं दी गईं जितनी मुझे दी गई हैं। वहाँ भी लफ्ज़ अजियत है, यहाँ कहा जा रहा है फ़ैदा ऊज़िया फ़िल्लाह, और जब उसको अजियत दी जाती है अल्लाह की राह में, ये कौन देता है अजियत, अल्लाह देता है, मुशरिकीन काफिरीन। यहाँ ठहर के ये बात, ये जुमला याद रखिएगा, इस जुमले की तरफ भी पहले इशारा कर चुका हूँ, लेकिन बार बार ये मुगालते सामने आते हैं, दोहराए जाते हैं। मुझसे दिल्ली में जामिया मिल्लिया इस्लामिया सेंट्रल यूनिवर्सिटी है और इस वक्त बहुत ही नेक नाम यूनिवर्सिटी है मुल्क में, उसके शोबा इक्तिसादियात के एक प्रोफेसर ने मुझसे हवाला दिया किसी मग़रबी राइटर का और कहा कि मौलाना फ़लाँ फ़लाँ हज़रात ने ये मज़ामीन लिखे हैं कि
दीन और मज़हब की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह पर ईमान की ज़रूरत भी नहीं है, इसलिए कि आज तक कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह और नज़रिया तौहीद की राह में जितना खून बहा है और किसी राह में इतना खून नहीं बहा। देखिए एक तारीख़ को मस्ख करने का तरीक़ा क्या होता है। मैंने प्रोफेसर साहब से अर्ज़ किया कि जी आप सही फरमा रहे हैं, लेकिन ये बताइए कि खून बहा है अल्लाह के नाम पर, बहाने वाला कौन है और बहा है किसका खून? कलेमा गोयों ने बहाया है खून, या जिन्होंने अल्लाह का कलेमा पढ़ा उनका खून बहाया गया और काफिरों ने और मुशरिकों ने और मुनाफिकों ने खून बहाया? बस इस मुगालते को हमेशा साफ रखिएगा जहन में। अल्लाह की राह में मोमिनीन को अजियतें दी जाती हैं, मगर अजियत देता कौन है? एक तरफ ये जहन में ना हो कि इम्तिहान अल्लाह की तरफ से होता है अजियत देने के लिए, हरगिज़। दूसरी तरफ ये बात वाज़ह रहे कि अजियत देने वाले मुशरिक हैं, काफिर हैं, ज़ालिम हैं, जाबिर हैं, फासिक हैं, मुनाफिक हैं, ये हैं अजियत देने वाले। अहल ईमान काफिर को भी अजियत नहीं देते, अहल ईमान की शान यह है कि वो मुनाफिक को भी अजियत नहीं देते। मुनाफिक खुद अपने निफाक की बुनियाद पर अजियत में मुब्तला रहता है, मुनाफिक हर्फ ईमान सुनकर अजियत में मुब्तला होता है, जबकि हर्फ ईमान हर्फ रहमत है, हर्फ ईमान हर्फ रहमत है, हर्फ ईमान हर्फ नूर है, हर्फ ईमान हर्फ राहत है। ईमान की बात सुन के एक सलीम उत्तबा इंसान राहत महसूस करता है, एक मुनाफिक अजियत में मुब्तला हो जाता है। मुनाफिक अगर जिस तरह हासिद है, हासिद खुद अजियत में मुब्तला रहता है हसद की बिना पर। कोई ज़्यादा आलिम है जो उससे छोटा आलिम है, वो उससे हसद में मुब्तला है। कोई ज़्यादा साहिब माल है जिसके पास माल नहीं है, वो उससे हसद में मुब्तला है। हसद में मुब्तला खुद अजियत में मुब्तला रहता है, इसी तरह निफाक में मुब्तला खुद अजियत में मुब्तला रहता है। अल्लाह पर जो लोग ईमान लाते हैं वो सब के लिए सबब रहमत होते हैं। और इसे मेयार बना लें हम और आप अगर अपने ईमान को परखने का, तो एक बड़ा मेयार हाथ में आ जाएगा कि आया हमारी ज़ात से या हमारी बात से किसी को अजियत हो रही है या नहीं हो रही है। अगर अजियत हो रही है हमारी बात से या हमारी ज़ात से किसी साहिब ईमान को, इसके मानी है कि हमारे ईमान में नक्स है। तवज्जो है, इस तरह सोचना शुरू कीजिए, इस तरह अपने नफ्स की इस्लाह शुरू कीजिए, इस तरह अपने नफ्स की तरबियत शुरू कीजिए। इस माह मुबारक रमज़ान में, इस मकतब कुरान में और इस मकतब अहले बैत में अपने ईमान को परखने का भी तो सिलसिला शुरू कीजिए। हर शख्स दूसरे के ईमान को परखने के लिए परखने के दर पर रहता है, अपने ईमान को परखिए। हमारी बात से या हमारी ज़ात से किसी दूसरे साहिब ईमान को अगर अजियत हो रही है तो हमारे ईमान का नक्स है। हमारी बात से, हमारी ज़ात से अगर किसी फ़र्द को भी, चाहे वो साहिब ईमान ना हो, बेजा अजियत हो रही है तो भी हमारे ईमान में नक्स है। हाँ, अगर हर्फ ईमान खुद ही किसी के लिए सबब अजियत हो तो ये उसकी मुश्किल है, फिर ये हमारी मुश्किल नहीं। जिस तरह इस वक्त, जिस तरह इस वक्त मुसलमानों के लिए कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह कहना, मुसलमानों का कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह कहना भी गैर मुस्लिमों के लिए सबब अजियत है, ये उनकी मुश्किल है, मुसलमान की मुश्किल नहीं। मोमिनीन का अहले बैत से मोहब्बत करना मुनाफिकीन के लिए सबब अजियत है, ये उनकी मुश्किल है, ये हमारी मुश्किल नहीं है। हम या अली कहते हैं, या हुसैन कहते हैं, अली वलीउल्लाह कहते हैं, इमाम हुसैन की आज़ादारी करते हैं, दूसरों के लिए सबब मुश्किल है, हो ये उनकी मुश्किल है, हमारी मुश्किल नहीं है, हम इससे दस्तबरदार नहीं हो सकते। हाँ, हमारी आज़ादारी के बिना पर वाकई किसी को अजियत हो रही हो, ऐसा नहीं है। जिसकी आम मिसाल मुख्तलिफ तरीक़ों से शुआरा भी कह चुके हैं, खुतबा भी कह चुके हैं, इससे ज़्यादा पुरअमन एहतजाज क्या होगा कि हम एहतजाज करते हैं मगर अपना ही सीना पीटते हैं, अपना ही सीना कूटते हैं, दूसरे के मुँह पर तो थप्पड़ नहीं लगाते हैं। आपको तो आज़ाद छोड़ रखा है हमने, हम तो एक दिन के मुंतज़िर हैं जब वो मौका मिलेगा कि हम आपसे इंतकाम लें, मगर आज तो इंतकाम नहीं ले रहे, आज तो इंतकाम नहीं ले रहे। कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह कहना गैर मुस्लिमों के लिए और कलिमा अली वलीउल्लाह कहना बाज़
नाम निहाद मुसलमानों के लिए सबब अज़ियत है, तो ये उनकी मुश्किल है, हमारी मुश्किल नहीं है। हमें अगर अज़ियत दी जा रही है आज ला इलाहा इल्लल्लाह कहने के बिना पर, या मुहम्मदुन रसूलुल्लाह कहने के बिना पर, या अलीउन वलीउल्लाह कहने के बिना पर, सलावातुल्लाह व सलामुहु अलैहि अजमईन, तो हमें इसका अजर मिलेगा। लेकिन यहाँ जिस मिसाल की तरफ है वो मिसाल मैं वाज़ेह कर दूँ, वाक़िया तो तकरीबन इशारा कर दिया, आपके जहन में आ गई तस्वीर, मसला आपके जहन में है। फ़ैदा उज़िया फ़िल्लाह, ये एक नाजुक सी बात जो है इस आयत में, बस उस नज़ाकत की तरफ आ जाए। ये शख्स जो ईमान, ये जो कहता है कि हम ईमान ले आए और उसके बाद अल्लाह की राह में इसे अज़ियत दी जाती है, जअला फितनतन नासे का अज़ाबिल्लाह, ये इंसानों के ज़रिए से जो इस पे आजमाइश और इब्तिला और मुसीबत पड़ती है उसको वो उस तरह अहमियत देता है कि जैसे अज़ाब इलाही नाजिल हो गया हो इस पर। जअला फितनतन नासे का अज़ाबिल्लाह, ये फ़िक्रा बहुत गौर तलब है। ये एक काफ, काफ तशबीह जो है ये बहुत ज़राफ़त है, इसमें बहुत नज़ाकत है, बड़ी दिक्कत नज़र की ज़रूरत है यहाँ, बहुत इमान नज़र की ज़रूरत है यहाँ, कि हम अपनी ज़िंदगियों में एक नफ्सियाती कैफियत होती है, कहीं मुसीबत में मुब्तला हो गए तो ऐसा लगता है कि जैसे ओफो ये मुसीबत तो अब टलने वाली है ही नहीं। घंटे दो घंटे की मुसीबत होती है, या दिन दो दिन की मुसीबत होती है, महीने दो महीने की मुसीबत होती है, मगर इस तरह समझते हैं कि जैसे ये मुसीबत अब ख़त्म होने वाली नहीं है। वो इज़्तिराब, वो हैजान, वो तड़प, वो परेशानी, वो शिकवा, वो शिकायत, वो बेसब्री, ऐसा लगता है कि इंतहा हो गई है मुसीबत की हम पर। इनको जाओ, आन को जाओ, अल्लाह की तरफ से जो अज़ाब होगा हमेशा हमेशा कायम रहने वाला अज़ाब, वो हमेशा बाकी रहने वाली आग, वो जहन्नम, वो दोज़ख़, वो अज़ाब इलाही कहाँ, और ये छोटी छोटी आजमाइशें और मुसीबतें कहाँ जो इस दुनिया में हमारे सामने आ जाती हैं। इसलिए कभी भी अपने ऊपर पड़ने वाली मुसीबत को इतनी अहमियत न दें कि इसे गोया अज़ाब इलाही समझ लें। ये का अज़ाब इल्लाह में बहुत सी और ताबीरात भी हैं, लेकिन इस वक्त जिस जिहाद की तरफ इशारा मकसूद है वो सिर्फ यही कि इस दुनिया में वाकयान जो बेसब्री होती है और उस बेसब्री के नतीजे में इंसान कभी कभी दिल से ईमान से बरगश्ता हो जाता है। ये बहुत बड़ी बात है, छोटी सी मुसीबत। अच्छा, आप हजरात खुदा ना करें इस तजर्बे से गुजरे हों, और खुदा ना करें कि आइंदा गुजरें, मगर बहरहाल बहुत से मराहिल ऐसे मुशाहदे में आते हैं, छोटे छोटे ज़िंदगी के मसाइल, थोड़ी देर की भूख, थोड़ी देर की प्यास, भूख प्यास वाकई भी नहीं, फ़र्ज़ कीजिए किसी साहब को चाय पीने की बहुत आदत है और उनसे कह दिया गया फ़िक़्हे जाफ़री के एतबार से, बास बहुत से इजमाए फ़ुकहा है बल्कि, कि गैर मुस्लिम के हाथ की चीज़ आप नहीं खा पी सकते अगर मरतूब हो। अब वो ऐसी जगह स्टेशन पर, प्लेटफॉर्म पर, एयरपोर्ट पे कहीं हैं कि जहां उन्हें मुसलमान हाथ से चाय नहीं मिल रही है, अब वो वहीं पर बहस शुरू हो जाएगी। मौलाना आखिर बताइए हिकमत क्या है इसमें? थोड़ी देर आप चाय पर सब्र नहीं कर सकते, थोड़ी सी, इससे छोटी मिसाल शायद नहीं होगी। इसलिए कि मेरा ख्याल है इससे छोटी मिसाल नहीं हो सकती कि चाय पर सब्र नहीं कर सकते। और क्या क्या हीले और क्या क्या हुज्जतें, हीले भी हुज्जतें भी दोनों। मिसाल दूंगा तो आप खिलखिला के हंसेंगे और हमारा दिल रोता रहेगा और वक्त निकल जाएगा जो हम सुनते रहते हैं। हीले भी एक से एक, हुज्जतें भी एक से एक, कट हुज्जतियाँ, बहसें। इसी तरह छोटे छोटे मसाइल पर इंसान ईमान के तकाज़ों को नज़रअंदाज करने या पामाल करने पर उतर आता है।
बड़ी बड़ी मुसीबत। ये तो जिस शख्स की मुसीबत थी कि माँ ने गोया के भूख और प्यास का तहिया कर लिया था, मरने का तहिया कर लिया था, उसके बाद आया और भाइयों ने इतनी अजियत दी कि उसने वो ईमान से बरगश्ता हो गया। लेकिन उस वक्त भी उसके लिए राह थी कि दिल में कम से कम ईमान महफूज रखता, ज़बान से कुफर का कलेमा कह देता, दिल में ईमान महफूज रखता तो इसको दोहरा अजर मिलता, तारीफ़ होती इसकी। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने अस्हाब कहफ की तारीफ़ की है इसी कुरान मजीद में, इसलिए कि उन्होंने ईमान को छुपाया और मजबूरन हालात व ज़रूफ़ व शरायत ऐसे थे कि कलेमा कुफर को ज़बान से अदा कर देते थे, बजब्र व इकरार बादिल ना खास्ता। लेकिन ये शख्स ईमान से बरगश्ता हो गया। मैंने शुरू में अर्ज़ किया था कि दो रिवायतें हैं। एक रिवायत में जिस शख्स का ज़िक्र है वो वही शख्स है कि जिसका बेटा करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मुकाबले में आने वाले लश्कर निफाक और लश्कर कुफ्र और लश्कर बातिल का अमीर बन के आया था, जिसे तारीख में मजबूरन लोग इब्न साद कहते हैं मगर मैं पेसर नहस कहता हूँ। बस यहाँ पे गुफ्तगू रोक रहा हूँ, वक्त में भी गुंजाइश नहीं है। एक बात की तरफ तवज्जो दिलाना रह गया, इस माह मुबारक रमज़ान में हर रोज़ हर दिन की एक शान है, हर शब की एक शान है, और अगर हम मुल्तफित रहें, मुतवज्जे रहें, वाकिफ़ रहें और इन लम्हात से अपनी ज़िंदगी को नूर बख्शने की कोशिश करते रहें तो इस एक महीने में किस दर्जा सफ़र इर्तिकाए रूहानी तय हो जाता है इसका आप अंदाज़ा नहीं कर सकते। 12 रमज़ानुल मुबारक वो तारीख़ थी जिसमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम आक़दे मुआखात का अहतमाम किया था, यानी ईमान लाने वालों को एक दूसरे का भाई बनाया था, और हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शान में ऐलान फरमाया था कि या अली अंत अखी फिद दुनिया वल आखिरा, ए अली तुम तो मेरे भाई हो इस दुनिया में भी और आखिरत। अगर आप हजरात माह मुबारक रमज़ान की 12 तारीख को इसलिए मखसूस कर लें कि हर साल आपस में मुआखात करें तो एक अच्छी रस्म होगी। ये वो रस्म है जो मेरे महदूद मुताले की हद तक तारीख़ बशरी में इस रस्म का आगाज़ ही मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इस रस्म के ज़रिए से न जाने कितने सियासी इक्तसादी अखलाकी रूहानी इरफानी मकासद हासिल किए हैं हज़रत ने। असल इस्लामी और इंसानी और रूहानी माशरे की तशकील फरमाई है आपने उसूल मवाक़ात की बुनियाद पर, भाई बनाकर, भाई बनाकर। बहुत से हजरात जो मकतब गदीर और मकतब अहले बैत के परवरदा हैं वो जब मदीने जाते हैं या मक्के जाते हैं 18 ईद गदीर को अक़्दे मुआखात करते हैं, क्या अच्छी रस्म है। इसी तरीके से माह मुबारक रमज़ान में अगर 12 रमज़ान को आप अक़्दे मुआखात करें एक अच्छी रस्म है। परवरदगार हमें और आपको सब को उख़ुव्वत ईमानी की लज्जत से आशना फरमाए। दूसरी चीज़ जिसकी तरफ मुतवज्जह करना चाहता हूँ वो ये है कि 15 रमज़ान मुबारक की तारीख़ एक तरफ अज़ीम शान मसरत की तारीख़ है कि हज़रत इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई, सिबत अकबर सिबत रसूल। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की विलादत कोई मामूली वाक़या नहीं था, ख़ानदान बनी हाशिम में और बैत नबूवत में एक जश्न मनाया गया था। पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बे इंतहा एहतमाम फरमाया था मसरत का और जश्न का। तारीख़ में हदीस की किताबों में उसकी तरफ इशारा है। और रोज़े विलादत इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम तारीख इस्लाम के मशहूर तरीन दिनों में से एक दिन था। यानी इसके ये जो जुमला मैंने कहा है इसकी तफसील की तरफ इशारा करने का मौका नहीं है, जो तारीख़ में वाक़ियात हैं
और उस तफसील में जो तकलीफ़ देह तस्करे आते हैं उस सब का अब इस वक्त मौका नहीं है। तो ये जहन में रहे कि 15 तारीख एक तरफ इस अज़ीम शान मसरत की तारीख़ है और दूसरी तरफ यही 15 रमज़ान मुबारक है जिस दिन हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जनाब मुस्लिम इब्न अकील को अपना सफ़ीर बना के करबला के लिए रवाना किया। इसलिए जैसे मैंने अर्ज़ किया कि चूँकि पैगम्बर ने अक़्दे ख़ुव्वत मुनाक़िद फ़रमाया था इसलिए एक रस्म मुकर्रर करने की कोशिश कीजिए कि 12 रमज़ान को मोमिनीन एक दूसरे से अक़्दे ख़ुव्वत मुनाक़िद करें और 15 रमज़ान जब आए एक तरफ जश्न मीलाद हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम में इजहार मसरत करें और दूसरी तरफ अपने अंदर एक उस मुस्लिम को जन्म दें जो सफ़ीर हुसैन बन सके। आप में से हर शख्स सफ़ीर हुसैन है, आप में से हर शख्स को सफ़ीर हुसैन होना चाहिए। अगर आप सफ़ीर हुसैन नहीं हैं तो आप मुसलमान नहीं हैं। मगर हुसैन की सिफारत क्या है? बजुस तौहीद। हज़रत इमाम अबू अब्दुल्लाह हुसैन शहीद करबला अलैहिस्सलाम उनका पैगाम क्या था? उनका पैगाम था अल्लाह पर ईमान लाओ और वजतनिबु तागूत, तागूत से बचो, बातिल सरकश बातिल से बचो। ये थी असल रिसालत, ये था असल पैगाम। इसलिए परवरदिगार हमें और आपको तौफीक अता फरमाए कि हम अपने वजूद के अंदर एक मुस्लिम को पैदा कर सकें जो सिफारत अबू अब्दुल्लाह हुसैन की खिदमत अंजाम दे, और हम इस सिफारत को अंजाम देते हुए सुर्ख मौत तक पहुँचें, सुर्ख रूही हासिल करें, अपने इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के कदमों में जान निसार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुन लिवलीका अल-हुज्जतु अल-हसन सलावातुका अलैहि वअला आलिही वअसहाबिही।